दो बच्चे, ये देखो इधर काने के पास से रहते हैं। एक का नाम ईशान है, एक का नाम कामरान है। ये कामरान ने दिया बच्चा, बहुत अच्छा। बच्चे उसने दोनों अच्छे उड़ने वाले दिए हैं। पूछा चाका कितनी बैलेंस में है उसकी। कितने नंबर है? नंबर। दूसरा उल्टे हाथ से दिखाया कर, या तो कैसे दिखाता है कबूतर? उसको ऐसे सीधा ना किया कर, इसको ऐसे किया कर ताकि कबूतर नजर आए ऐसे।